हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर रुक्मणी चौधरी और जहाँ पे भी आप हमें देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे या फिर हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज पे, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है WL7 यानी वीजल का 7 नंबर का ये ड्रॉप है और उस पर लिखा हुआ है कोल्ड एंड कफ ड्रॉप्स, यानी खांसी जुकाम के लिए एक बहुत ही अच्छा मेडिसिन हो सकता है। तो जैसा कि वेदर चल रहा है, चेंज ऑफ वेदर की वजह से, ट्रांजिशन ऑफ वेदर में जब मौसम बदलता है तब आपको खांसी जुकाम की ज़्यादा दिक्कत होती है, तो आप ये मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। तो इस मेडिसिन का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ये मेडिसिन खरीद सकते हैं। और पूरे वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस मेडिसिन का क्या काम है, ये कैसे काम करती है, कहाँ से आप इस मेडिसिन को लें। तो पूरी जानकारी के लिए पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे WL7। सबसे पहले ये एक होम्योपैथिक ड्रॉप्स है, पीने का दवा है, वीजल होम्योपैथिक कंपनी है। ये 7 नंबर ड्रॉप्स है, कोल्ड एंड कफ इस पे लिखा हुआ है, यानी खांसी जुकाम कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत ही अच्छा ये ड्रॉप है। तो सबसे पहले हम बात कर लेंगे इसके इंडिकेशन की, रेंज ऑफ इंडिकेशन, यानी ये दवा कब काम करती है, किन किन प्रॉब्लम में आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले इस पे लिखा हुआ है फेवरिश कैटरा ऑफ म्यूकोसा ऑफ अपर एयर पैसेज। अपर एयर पैसेज है, अगर आपका मुंह में, गले में अगर आपको इरिटेशन है, कफ है, म्यूकस है, तो उसमें बहुत अच्छा काम करती है। और राइनोफेरेंजाइटिस एंड इन्फ्लुएंजा, देखिए अगर फ्लू भी हो जाता है उसमें भी बहुत अच्छा काम करती है। और राइनोफेरेंजाइटिस है, अगर आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन की सूजन हो रखी है नोज की और फेरिंग्स की, तो उसमें भी बहुत अच्छा काम करती है। जनरल इन्फेक्शन विद पेन इन द लिम्स, अगर आपको जनरल इन्फेक्शन भी हो गया, हल्का फुल्का इन्फेक्शन है जिसमें आपके हाथ पैरों में दर्द है, तो भी बहुत अच्छा काम करती है। सेंसेशन ऑफ प्रोस्टेशन एंड हेडेक एंड रेस्टलेसनेस, और ऐसा देखिए सब इस पे लिखा हुआ होता है यहाँ पे, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा सर दर्द होना जो कि नॉर्मल होता है, हल्का फुल्का खांसी जुकाम होता है तो भी आपको सर दर्द, सर भारी हो जाता है, तो उसमें ये बहुत ही अच्छा काम करते हैं। ये मेडिसिन आप यूज़ कर सकते हैं। बुखार में भी ये काम करती है, उसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा फटीग है, थकान है, टायर्ड है, तो भी ये बहुत अच्छा काम करती है। और मेन है इसका खांसी जुकाम का, कि अगर आपको ज़्यादा दिनों तक खांसी जुकाम रह जाता है, नेचुरली अपने आप ठीक नहीं होता है, तो आप ये मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। फिर बात करेंगे हम इसके कंपोजिशन की, मेडिसिन की, कि कौन कौन सी दवाइयाँ इसमें मिली हुई हैं और हर एक दवा का अपना क्या काम है। देखिए इसमें मिली हुई है एकोनाइट। एकोनाइट आप जब हम तब देते हैं जब आपको अचानक से खांसी जुकाम, मीन्स ऑल ऑफ सडन कोई इन्फेक्शन हो जाता है, सेम डे एक्यूट इन्फेक्शन में एकोनाइट बहुत अच्छी है जो इसमें मिली हुई है। उसके बाद है ब्रायोनी एल्बा। ब्रायोनी एल्बा खांसी में बहुत अच्छी दवा है, हर तरीके की खांसी में, सूखी खांसी में और प्रोडक्टिव कफ, जो म्यूकस वाली बलगम वाली खांसी होती है उसमें बहुत अच्छा काम करती है। यूक्लिडेप्स है, वो भी एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। फेरमफॉस है। फेरमफॉस यूजुअली तब दी जाती है जब आपको इन्फेक्शन हुए, मान लो एक जो है 7-8 दिन या 1 हफ्ता से ऊपर हो जाता है, यानी जब आपका पक जाता है, जिसको हम कहते हैं कि जुकाम पक गया है, या 1 हफ्ते से ज़्यादा इन्फेक्शन रह जाता है। जेलसीमियम तब दिया जाता है जब आपको कोई भी इन्फेक्शन होता है और उसमें आप बहुत ज़्यादा थकान, टायर्ड, डल, डीजी, ड्राउजी, यानी बॉडी का एनर्जी लो हो जाता है, तो जेलसीमियम बहुत अच्छा काम करती है। और लाइकोपासिकम भी है, सबाडिला भी है। ये कुछ ऐसी मेडिसिन हैं जो आपको एलर्जीज में दी जाती हैं, बहुत ज़्यादा अगर आप सेंसिटिव हैं तो दी जाती है। जैसे मान लो मौसम बदलता है, हल्के फुल्के टेम्परेचर के लिए आप सेंसिटिव हैं, तो ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन होती हैं। तो ये कुछ मेडिसिन है जो हमने ब्रीफ करा है। वैसे हर एक दवा का अलग अलग इंडिकेशन है, पर इसमें सभी मिली हुई हैं, यानी किसी भी वजह से आपको प्रॉब्लम है तो आप ये मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं इसके डोजेस की, यानी खुराक की, कि ये मेडिसिन आपको लेना कैसे है, इसका डोज खुराक क्या रहेगा। देखिए पीने का दवा है, ड्रॉप्स है, तो आपको ऐसे करना है, इस तरीके का ये ड्रॉप्स से पीने का है, थोड़े से पानी में, 1-2 चम्मच पानी में। अगर ज़्यादा दिक्कत है तो आप जो है 15-20 बूंदे लें, दिन में 3-4 बार लें। हल्का फुल्का दिक्कत है तो 5 से 10 बूंदे लें, 2-3 बार ले सकते हैं, खाने से पहले लें, सुबह दोपहर शाम। होम्योपैथिक मेडिसिन कोशिश करें हमेशा बिफोर मील, यानी खाने से पहले लें, और थोड़ा उसको अपने हिसाब से ले लें, 1 हफ्ते 10 दिन, जैसा भी आपका प्रॉब्लम है। ठीक होते ही धीरे धीरे करके आप मेडिसिन बंद कर सकते हैं। तो इस तरीके इसको लेना होता है। बाकी डिपेंड करेगा कितना ज़्यादा प्रॉब्लम है, कितना पुराना है और कैसा आपका केस है, उसके अकॉर्डिंगली। फिर हम बात कर लेते हैं इसके प्राइस की और मेडिसिन लेना कहाँ से है। देखिए मेडिसिन का प्राइस टाइम के साथ बदल सकता है और कहाँ से आप लेते हैं। ऑनलाइन भी कुछ मेडिसिन जो है डिस्काउंट पे मिलती हैं,
इसका MRP है 145 रुपीज़, 145 रुपये का ये मेडिसिन है। पीने का है, लिक्विड है। अगर आप ऑनलाइन लेते हैं तो नीचे लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे आप क्लिक करके मेडिसिन खरीद सकते हैं। वहाँ पे आपको थोड़ा डिस्काउंटेड और बेटर प्राइस में मिल जाता है। मेडिसिन खरीदने से पहले उसको एक बार पूरा प्रॉपर चेक जरूर कर लें, क्योंकि सब लिखा होता है ऑनलाइन कि मेडिसिन कब किन बीमारियों में लेना है, कैसे लेना है, वो सब चेक करके ही आप मेडिसिन खरीदें और खरीदने के बाद आप मेडिसिन यूज कर सकते हैं। सो होपफुली ये वीडियोस आपकी मदद कर सकें। आप इन्हें लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें, घंटी दबाएं, बेल आइकन, जिससे आप अपडेटेड रहते हैं। हमारे लाइव सेशंस भी होते हैं तो वो भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट अटेंड कर सकते हैं, जिसमें लाइव फ्री कंसल्टेशन, डॉक्टर कंसल्टेशन रहता है। वीडियो के स्क्रीन पे भी अलग अलग वीडियोस डाले हुए हैं, ज़्यादा जानकारी के लिए आप उन पर भी क्लिक कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। थैंक यू सो मच।